एक गरीब बिल्लो को देखकर दो अमीर बिल्ले हंसते हैं। बिल्ली बहुत काम करती है और ट्रैकर चलाती है और सामान ले जाती है और फिर उसको चलाती है और सामान ले जाती है और फिर वो बहुत पैसा मिलता है, खुश हो जाती हैं। और वो अपने स्कूल पढ़ने जाती है।